हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में ऑनेस्ट रिएक्शन। मेरा नाम है जगदीश। मेरा नाम है मनोज। और आज जो हम वीडियो देखने वाले हैं वो है K2 विद ड्रोन। K2, पहले मनु से पूछ लेता हूँ क्या है K2, पता है कुछ K2 क्या है? K2 बाइक है। नहीं पता है इसको। K2 मैं बता देता हूँ, एवरेस्ट के बाद सबसे ऊँची माउंटेन वो है, सबसे ऊँचा पहाड़ है ना, वही है शायद। तो K2 विद ड्रोन, तो शायद K2 के कुछ फुटेज सीन होंगे, तो वीडियो थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो देखते हैं। और वहाँ तो मौसम बहुत ठंडा होता होगा, नहीं? ग्लेशियर सब होते ही होंगे वहाँ पे। ग्लेशियर होते होंगे, ग्लेशियर नहीं होते होंगे। तो चलो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। ओके, जो खेत सही लगा लो। Hi, I am Pierre. I am the husband of a charming woman and father of two great daughters. I work as a researcher and scientific photographer at Charles University in Prague. One could say that I could have a calm, storybook life. But no, there is not my passion, maybe a crazy one, drone. I've been into drones for a while, building some on my own and flying some off the shelf ones. I consider myself to be an experienced pilot, logging incredible flights over little known waterfalls in Uganda, Africa. Or flying my drone in South Africa and Lesotho, simply admiring the unbelievable nature sceneries. I should be satisfied with all of that, but I am not. I've been waiting for something bigger than one can do in a week. I wanted a big project. A very big project. As big as project can be. And the project came to me. Well, it wasn't a project at all. It was a woman. This woman. Clara. Maybe she doesn't look it, but this is the first female from the Czech Republic to summit Mount Everest. She proudly stepped not only the highest point of the world, but has also summited the highest mountains in North and South America and Europe. But she has never stepped on the famous, dangerous and mystic K2. She decided to change that and she invited me to join her. Not really to the summit, but as high as I can, with the drone. Shit, this is finally the challenge that I have been waiting for. Oh, I have never been so high. The highest point I have flown my drone at was in the Austrian Alps at an altitude of 3,000 meters. It was fantastic, but really not that high, right? Questions came to my mind about the flight at that height. Therefore, I decided to flight test under low pressure conditions in a hyperbaric chamber. Not really successfully, but I knew that the drone can probably fly so high. The second problem to solve was, can the drone fly in long-term sub-zero freezing temperatures? I was waiting for really cold days and found it definitely is. If you warm the batteries enough, it can. ये केटू है, नहीं नहीं यार। वाव। कितना ऊपर है? माउंट एवरेस्ट से थोड़ा सा नीचे ही है, उसके बराबर ही मान लो, 9 किलोमीटर मान लो सी लेवल से। 9 किलोमीटर अच्छा, अब शुरू है। ट्रैवलिंग टू K2 बेस कैंप वाज अ लॉन्ग हॉल। First, we had to get to Pakistan, which took us 2 days. इंडस रिवर, ओ गाड़ी फंस गई, मडी वाटर। बहुत खराब रोड है ना। ये
And finally, we began the week-long hike leading to the base camp. We started at an altitude of 3,000 meters. We could see the snow on the tops of the surrounding hills. ये क्या? हाँ उधर की है वो, बहुत डेंजर है नहीं? दर्द नहीं होता है तो इसमें ज़रा बाल नहीं है, ठंडा भी बहुत है। इंडस रिवर है, सिंधु नदी है। अच्छा ये पूरा ग्लेशियर था नीचे तो। सब पूरा ग्लेशियर ही है। पूरा वही। decided to go dangerous but potentially beautiful fly. आप बता ना क्या कुछ कौन सा ये है ना ये होगा मेरे साथ ये मेरे साथ ये ना तो होता I already said right now I wanted to make a small flying just around the glacier and the dunk is going on. Oh. But something happened wrong. The copter was flying really high, very fast somewhere, so I moved to Eti. What is the yard? I just crushed it. Fortunately, I found it, but the gimbal is off. The drone is completely off. I resented that because I was flying with this baby in Czech Republic, in Austria, in Lesotho, in South Africa, and here in Pakistan as well. It was fine. Oxygen just crashed out. Shit. Two hundred. Solar. K2 बेस कैम ये नहीं है मतलब और ऊपर है। hmm.
शानदार दिख रहा है। However, having a second spare drone in the box was a really lucky idea. After a few days, the weather cleared and I decided to fly again. So I charged my batteries and tried. तो काफी दिनों तक रुकना पड़ता होगा ना इस मौसम क्लियर होने का। ये मौसम क्लियर है। यहाँ कहाँ मौसम क्लियर मिले? अच्छा ड्रोन इसीलिए लाए ऊपर देखने के लिए। ये K2 surrounded by insane glaciers, we are climbing higher and higher to the kingdom of ice and an altitude. Base camp. We reached Camp 1, the highest point I have ever visited, at 6,100 meters. I cannot climb higher, as I don't have a permit, insurance, nor the shoes for that. Okay. Here I am standing on K2, higher than anyone ever has with a drone. It looks like I can beat the world drone high altitude record, but the air here is so thin that the rotors are spinning almost at maximum speed while the drone still sits on the ground. Should I fly? हाँ ये ऊपर जैसे जैसे चढ़ रहे हैं हम ऊपर से फुटेज ले रहे हैं। हाँ ड्रोन तो ऊपर जाएगा ही ना, ऊपर भी तो वर्ल्ड रिकॉर्ड द हाई
हाँ मनु कैसा लगा वीडियो? बहुत मस्त था। मैंने फर्स्ट बार देखा था ऊंचा पहाड़। हाँ अपने अब ये माउंट एवरेस्ट है वो नेपाल में है। हाँ और अपने जो इंडिया में जो ऊंचे हैं मिलेंगे वो मिलेंगे अपने उत्तराखंड में। उत्तराखंड में मिलेंगे। और बाकी इंडिया क्या है कि जो पूरा बसा हुआ है ना वो पूरा हिमालय जो रेंज शुरू होती है ना उसके नीचे वाले पार्ट में बसा हुआ है तो वो सारी जो ऊंची ऊंची है वो नहीं मिलती है। बाकी वो शिमला है उधर से वो थोड़ा ऊपर फिर वो कश्मीर और जम्मू से आगे कश्मीर और लद्दाख है वहाँ से फिर ये सारा शुरू हो जाता है जो फिर हिंदू कुश काराकोरम हिंदू कुश तक जाता है फिर उधर अफगानिस्तान तक जाता है और अफगानिस्तान ईरान में भी है पूरा मतलब जो इंडियन पूरा टकराया था ना सब कॉन्टिनेंट एशिया से तो उसके कारण ही ये पूरा बना है तो शायद इसका हिटिंग पॉइंट शायद इधर ही है और मतलब ज़्यादा प्रेशर पॉइंट इधर ही है माउंट एवरेस्ट के टू की तरफ ही अभी भी ये टकर ही रहा है तो अभी भी ऊपर ही उठ रहे हैं सारी माउंटेन अभी भी ऊपर उठ रहे हैं। बाकी अपने जो ये अरावली रेंज ये तो नहीं है ये तो ये पुरानी है उससे पर ये मतलब इतनी ऊँची नहीं है। हाँ बाकी जो वीडियोस हैं वो अमेजिंग लगे मुझे सबसे अच्छा व्यू वो लगा जिसमें वो पानी जा रहा है ना बीच में बिल्कुल मडी वाटर टाइप और बिल्कुल छोटे छोटे स्पॉट बने हुए हैं पानी जा रहा है और खुली जगह है एकदम तो वाकई में बहुत है वहाँ पे। मेरे हिसाब से सारे लोग वहाँ पे शायद अलाउ नहीं होगा उनको है ना जो माउंटेन जो क्योंकि जैसे कि नेपाल में लोग जाते हैं माउंट एवरेस्ट पर जाते हैं इंडिया से जाते हैं लोग नेपाल और इंडिया के बीच में मतलब वो वीज़ा का चक्कर नहीं है लोग अब शायद पासपोर्ट सिस्टम चालू हुआ नहीं है ना बाकी सीधा मतलब आप सीधा बाइक लेके सीधा नेपाल जा सकते हो तो मतलब कोई बंदिश नहीं है नेपाल जाने की इसलिए काफ़ी सारे इंडियंस नेपाल जाते हैं तो वो ऐसे लगता नहीं है कि अदर कंट्री में जा रहे हैं ऐसा लगता है कि वो वहीं है। नेपाल अलग कंट्री है पर बॉर्डर भी है पर वो सिस्टम नहीं है तो ऐसा सिस्टम का पाकिस्तान के साथ भी होता है ना। सही बांग्लादेश की तरफ से भी दिल्ली ट्रेन में जाती है बांग्लादेश की तरफ से लोग आते जाते हैं इतना है। पाकिस्तान के साथ वो जो प्रॉब्लम है वो सब जानते ही हैं इसी वजह से ये प्रॉब्लम है। बाकी ओवरऑल वीडियो काफ़ी बनाए उन्होंने काफ़ी मेहनत की और एज़ पर वीडियो ये सबसे हाईएस्ट फुटेज ड्रोन फुटेज है धरती से सबसे हाईएस्ट ड्रोन फुटेज एज़ पर वीडियो के हिसाब से बाकी हमें पता नहीं और भी बनाई हो पर वाकई में ऐसी जगह पर जाना इतनी कठोर इतनी निर्मम जगह है मतलब इंसान का रहना बहुत मुश्किल है। अगर यहाँ पे एवलंच आए इसमें लिखा था ना कि शेरपा की डेथ हो गई थी एवलंच में तो होती है काफ़ी सारे लोगों की डेथ होती है एवलंच होती है और ऐसे मौसम में फिर कौन रहना चाहता है फिर लोग जाते हैं जुनून होता है वो लोग जाते हैं पर वाकई में K2 वाकई में अल्टीमेट जगह है और ऐसी जगह तो वही इंसान जा सकता है जो फिजिकली फिट होता है बाकी जो नॉर्मल जो मोटे पेट वाले लोग होते हैं ना टमी लिए घूमते हैं वो लोग तो कभी सोच भी नहीं सकते हो कि वो कभी माउंटेन पे चढ़ेंगे। क्यों मनु टमी हो रही है तेरे पे? नहीं हो रही है तेरे तो नहीं हो रही नहीं है मैं तो तीन हूँ स्लिम हूँ तो बाकी फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी जगह थी मैं जिसने भी इंस्टा पे वीडियो भेजा था नाम मिस कर रहा हूँ मैं सॉरी उसके लिए पर काफ़ी अच्छा वीडियोज आपने भेजा कुछ नया देखने को मिला है ना। हम नॉर्दर्न साइड काफ़ी सारे वीडियो देखे हैं काफ़ी सारे वीडियो किए हैं पर ये थोड़ा अल्टीमेट लगा क्योंकि ये पूरी तरह से विदाउट पीपल विदाउट मतलब आबादी नहीं है हाँ, ऊपर हाँ नहीं होगी और K2 नाम सुना है पर उन्होंने सही तरीके से बताया कि लाइटली वहाँ से उतरे पर ये प्रॉपर था वीडियो था नहीं उनकी उन्होंने साइट दी थी वहाँ पे ये वीडियोस अवेलेबल होगा पूरा और भी कोई वीडियोस हो जो K2 से रिलेटेड हो और यहाँ पे जो लोग गए हों और कुछ स्पेशल फुटेज ली हो और कैंपिंग हमने देखी है वहाँ पे काफ़ी कैंप में रहना उन्होंने एक फुटेज के लिए कितने दिन निकाले होंगे पता नहीं क्योंकि मौसम जब खराब होता है वो कितने दिन तो खराब रहेगा इसका कोई कहा नहीं जा सकता है ना। बाकी और मनु वीडियो अच्छा था K2 और वहाँ पे इंडस रिवर भी थी इंडस रिवर वहाँ से निकलती है ना यार मुझे नहीं पता इंडस रिवर वहाँ से निकलती है ना मैंने सुना कि इंडिया से होकर से भी निकलती है इंडिया से होकर फिर पाकिस्तान में जाती है क्या इंडस पता नहीं इस वीडियो के हिसाब से क्या बताओ उधर से आती हो क्योंकि ये उधर का एरिया ऊपर उठा हुआ है तो उधर से आती होगी शायद बाकी ओके इंडस के नाम पे इंडिया नाम पड़ा है सबको पता ही है इसलिए मैंने उस पर अभी बोला नहीं। चलो तो वीडियोस अच्छा था ऐसे और वीडियोस आप इंटरेस्टिंग वीडियोस हो आप प्लीज़ सेंड कीजिए आप मैं जब भी बोलता हूँ कि ऐसे वीडियो आप सेंड कीजिए आपकी तरफ से काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस आते हैं और काफ़ी सारे लोग बोलते हैं इस पर आपने रिएक्ट नहीं किया तो हम उसमें से
वीडियो देखते हैं और हम एक भी वीडियो छोड़ते नहीं हैं, धीरे धीरे सारे वीडियो देखेंगे हम। और आप ऐसा करके हमें एक जो आंखों पे चश्मा पड़ा हुआ है ना कि नहीं यार पाकिस्तान में क्या क्या चीज़ें हमें नहीं पता वो सारी चीज़ें धीरे धीरे खुल रही है और उनको देखते ऐसे लगता है कि यार ये तो अपना ही कल्चर है, ये तो अपने ही लोग हैं, ऐसा नहीं लगता है। पराए लोग कौन दिखते हैं पता, जिनकी लैंग्वेज अलग होती है, जिसकी अपन बोली समझ नहीं पाते। हम बोल रहे हैं आपको समझ में आ रहा है ना, कुछ डिफरेंसेस हैं जो डिफरेंसेस काफ़ी, एक बीच में एक लंबी दीवार है ना, उसकी वजह से कुछ डिफरेंसेस आ गए हैं, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है। और काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं, कुछ कमेंट्स में कुछ तलखी होती है, पर मैं उनका रिप्लाई देना ज़रूरी नहीं समझता, क्योंकि आपके अंदर अगर कुछ भी ऐसी चीज़ है तो उसका रिप्लाई मैं नहीं दे पाऊँगा, उसका रिप्लाई आपको ही देना है। मेरी नफ़रत मुझे ही ख़त्म करनी है, कोई दूसरा ख़त्म नहीं कर सकता। दूसरा नफ़रत बढ़ाता है, क्योंकि नज़रिया होता है ना नफ़रत, अपन जब किसी से नफ़रत करते हैं तो एक नज़रिए से करते हैं, तो उस नज़रिए से हट के अगर कुछ सोचेंगे, न्यूट्रल बोलते हैं ना, न्यूट्रल, तो उससे वो जो तलखी भरे जो अपने होते हैं ना नज़रिया होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। तो ऐसे ही हमें सोचना है। बाकी आपकी तरफ से काफ़ी प्यार मिलता है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और हमारे साथ बने रहिए, चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और कमेंट आप करते ही हैं, मैं देखता हूँ सारे कमेंट, काफ़ी सारे कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि हम कमेंट देखते नहीं हैं। मनु भी काफ़ी सारे कमेंट का रिप्लाई करता भी है, तो होप सो हमारे रिप्लाई आपको पसंद आ रहे हो। और कुछ भी अगर आपको कुछ बोलना है, कुछ सुझाव देना है, कुछ सजेशन देना है, कोई भी बात हमारी बुरी लगे, आप बेशक आप बात कीजिए हमसे रिलेटेड। आप एक पूरा ऐसी कुछ ऐसे सीनेरियो में ऐसे कुछ कमेंट आते हैं उसका हम कुछ रिप्लाई नहीं कर पाते हैं। रिलेशन बिटवीन यू एंड मी अस, ओके। तो ओके फ्रेंड्स, अपना ध्यान रखिएगा, आज चैनल को ऐसे ही देखते रहिए, हमारे साथ बने रहिए, और अच्छे अच्छे वीडियोस के साथ हम आपके सामने आगे भी आते रहेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, बाय।